नमस्कार मित्रों, मैं पंडित अखिल शुक्ल यूट्यूब के माध्यम से आपको ये देख रहे हैं। बिल्कुल अदरक के जैसी पत्ती है, फूल इसमें आ गया खूबसूरत। ये है जंगली अदरक। ये जंगलों में ही होती है और इसमें ज़्यादा स्वाद नहीं होता, पर इसमें गुण बहुत ज़्यादा होते हैं। कैसी भी खांसी हो, दमा हो और एसिडिटी हो, उसमें इसके पत्ती का और इसके कंद का उपयोग करते हैं। खूब बढ़ती है ये। देखिए, सर्दी जुखाम नज़ला, इसके कंद को चाय के जैसा अपन डाल के चाय में पी लो, या तो इसके पत्ती को और कंद को सुखा के पाउडर बना के रख लो, शहद से अगर चाटे। खांसी हो, सर्दी हो, जुखाम हो, सिर दर्द हो, सब में ये जंगली अदरक बहुत ही प्रभावी चीज़ है। ये देखिए, ये इस तरह से जंगल में ये उगती है। ये इसका खूबसूरत पुष्प। इसमें भी 3-4 तरह की होती है। एक में लाल फूल आता है। ये विशेष प्रकार की जंगली अदरक है। ये देख लीजिए, तो यहाँ मुझे जंगल में जंगली अदरक दिखी, तो इस जंगली अदरक से आपको अवगत करा दिया। इसकी पत्ती में जैसा अपना घर के अदरक रहती है, वैसा इसका ना स्वाद है, ना वैसा इसका कंद निकलेगा। इसका कंद थोड़ा पतला निकलता है, परंतु गुण में ये अद्वितीय है। तो इसका रस का भी प्रयोग किया जा सकता है। इसका रस, प्याज का रस, दोनों निकाल के इसका रस का अगर हम प्रयोग करें तो जोड़ों के दर्द में भी बहुत लाभकारी है। रक्त का शोधन भी ये करती है। यहाँ मुझे दिखी तो आपको मैंने अवगत कराया। नमस्कार मित्रों, मैं पंडित अखिल शुक्ल यूट्यूब के माध्यम से जंगली अदरक से आपको अवगत करा दिया। नमस्कार।